गांव के भोले लोग शहर में एक शादी के रिसेप्शन में गए। अंदर गए तो इतने सारे सलाद की आइटम देखकर बाहर आ गए। बाहर आकर बोला, अभी तो सब्जी भी नहीं बनी है, कटी धरी है भाई। जेलर कैदी से बोला, तुम शायर हो, कोई शेर सुनाओ। कैदी बोला, गमे उल्फत में जिंदगी कटी जो हमारी, जिस दिन जमानत हुई जिंदगी खत्म तुम्हारी। लड़कियों की आंख लाल हो तो जरूरी नहीं कि वो रो रही हो। जमाना बदल गया है दोस्तों, हो सकता है वो गांजा मारकर बैठी हो। मैं अपनी बीवी से कभी पंगे नहीं लेता, क्योंकि जो औरत सुबह शाम बर्तन धो सकती है वो मुझे भी धो सकती है। एक यूट्यूबर को फांसी दी जा रही थी। जज ने पूछा, कोई आखिरी इच्छा है? यूट्यूबर बोला, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।